रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, तो दोस्तों अगर क्रोम में आएंगे, क्रोम में आने के बाद आपको यहाँ सर्च करना है myInstant.com। इस myInstant.com में क्लिक करने के बाद पहला वाला जो वेबसाइट आपके सामने आएगा उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो बहुत सारे जो म्यूज़िक आपको जो जी नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक यहाँ से आप सब डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ आपको कोई सा भी आपको जो है बैकग्राउंड म्यूज़िक लगा सकते हो, कोई सा भी फ़नी टोन्स आप यहाँ से ले सकते हो, सैड फ़नी जो भी हो तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं तो एक आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल। वो डाउनलोड कैसे करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको यहाँ चले आना है, यहाँ नीचे आने के बाद आप यहाँ क्लिक करने के कोई सा भी एक क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे आप देख सकेंगे डाउनलोड MP3। डाउनलोड MP3 में क्लिक करके आपका जो है डाउनलोड हो जाएगा। आप ये यूज़ कर सकते हो, कोई सा भी आपको डाउनलोड करना है कर सकते हो। यहाँ सर्च में जाके आपको अगर कुछ सर्च करना है तो यहाँ सर्च कर सकते हो। मैं यहाँ फ़नी सर्च कर देता हूँ, उसके बाद सर्च करता हूँ। आप यहाँ देखो मेरे सामने जो जो फ़नी है सब कुछ यहाँ आ चुका है। नहीं तो आप यहाँ थ्री डॉट वाला सेक्शन में क्लिक कर कैटेगरी चूज़ करके कोई सा भी आप यहाँ से ले सकते हो। तो जल्दी से जाओ डाउनलोड करो, और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो।